तीन घरों में अल्लाह का कहर कभी भी नाजिल हो सकता है। हजरत अली रजी अल्लाहु अन्हु ने एक खुतबे में फरमाया है, अल्लाह को सख्त नफरत है इन तीन घरों से। नंबर 1, जिस घर में औरत की आवाज मर्द की आवाज से तेज हो जाए, उस घर को 70,000 फरिश्ते सारा दिन लानत भेजते हैं। नंबर 2, जिस घर में किसी के हक का मारा हुआ पैसा जमा हो और उसी मारे हुए हक के पैसों से उस घर में रोशनी और तकब्बुर हो। नंबर 3, हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, जिस घर के लोगों को मेहमानों का आना पसंद न हो, उस घर की नमाजों का सवाब फरिश्ते लिखा नहीं करते। अल्लाह ताला हम सबको देखने और सुनने से ज्यादा अमल करने की तौफीक